और तो फिर हमें व्यर्थ ले आए वो भोग करन को काफी थी कोई भार झोंक बितलाए महाराज मैं अंदर नहीं जाऊंगी। अगर सौत घर में रहेगी तो हरगिज नहीं आगे कदम रखूंगी, बिल्कुल नहीं अंदर जाऊंगी। सौत रहेगी तो मैं नहीं रहूंगी और मैं रहूंगी तो सौत नहीं रहेगी। महाराज बोले नहीं, मुझे ये मालूम नहीं था कि तुम्हारी शादी हो गई। अगर मैं ये जान लेती कि तो तुम्हारे साथ में हरगिज शादी नहीं करती, मैं अपने जीवन को नरक बर्बाद क्यों करती। माता बहनों भाई बंधु राजा तान पात के लगे दासियों जाकर के उसे बुला के लाओ जिसे मैंने सारी रात समझाया मगर उसके दिमाग में एक बात नहीं आई। जाओ बुला करके लाओ। महारानी सुनीति को खबर मिली माताओं के छोटी रानी दरवाजे पर कदम नहीं रख रही हैं, वो डोले से नीचे नहीं उतर रही हैं। महारानी सुनीति ने सोचा हो सकता मेरी बहन मेरे ना जाने पर निराश हो गई हो, गुस्सा हो गई हो, नाराज हो गई हो। मैं जाऊंगी, मैं मना के लाऊंगी और मैं मनाऊंगी तो मान जाएगी। माता बहनों भाई बंधु रानी सुनीति चली, डोले के पास में आई, पल्लू हटा करके कहा छोटी बहन, छोटी बहन, छोटी बहन अंदर चलो ना। जो माता बहन उतने शब्द कहे अंदर चलो ना। सुरची ने खड़े होकर के रानी सुनीति के जैसे माता बहनों पीठ में लात मारी, मैया सुनीति मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ी। कहा छोटी बहन, माता बहनों भाई बंधुओं, सौत की लात मैया सुनीति की पीठ पर पड़ी, मैया जमीन पर गिर पड़ी, मुंह से रक्त निकलने लगा, लहू बहने लगा। खड़े होकर के मैया सुनीति ने लात खा करके सौत के पैर पकड़ लिए और पैर नहीं छोड़े। का बहन तूने आते ही आते स्वागत कर दिया, दहली पे कदम नहीं रखा उससे पहले ही तूने मेरा सत्कार कर दिया। मैं तेरे स्वागत सत्कार को कभी नहीं भुला पाऊंगी। और पैर पकड़ करके रोने लगी। दे बेटी बहन, बहन तू अंदर चल। और इसी के साथ ही साथ हमारे सत्य प्रकाश भैया जी जो बड़ी मेहनत के साथ इस कार्यक्रम को संपन्न कराने में जुटे हैं, बहुत ही अच्छे स्वभाव के हैं, जिनके कर कमलों के द्वारा हमें हमारे समस्त स्टाफ को सम्मानित कर रहे हैं। पुष्पमाला अर्पण करके भगवान से ये कामना करेंगे सत्य प्रकाश भैया के जीवन में परम पिता परमात्मा की ऐसी मनोकामना बरसती रहे, समाज का सम्मान मिलता रहे, ठाकुर जी माँ के बिहारी इनकी हर तमन्ना पूर्ण करते रहे, यही कामना करेंगे। धन दौलत से माता लक्ष्मी भंडार भरती रहे। बोलिए गोविंद भगवान की जय। ध्यान रखना माताओं, मैया सुनीति ने पैर नहीं छोड़े अपने सौत के, रो करके बोली बहन